गुज़श्ता चंद सालों के दौरान गंदम की फसल में कमी के बायस मुल्क आटे के बहरान का शिकार रहा है। इस साल हुकूमत ने 2.5 करोड़ टन गंदम पैदावार करने का हदफ मुकर्रर किया था। ये हदफ बारिशों के बरवक्त होने की वजह से पूरा होता नजर आ रहा था और हुकूमत ने इसको बरामद करने का भी फैसला कर चुकी थी। मौजूदा टाइम बैसाखी का शुरू जो था, क्योंकि बैसाखी में यहाँ पटवार में गंदम का कटाई का सिस्टम शुरू हो जाता है, लेकिन अप्रैल और बैसाखी का महीना जैसे ही शुरू हुआ है, यहाँ बारिशें तेज़ी से जारी हैं। हालिया दिनों के बाद किसानों के लिए रहमत बनने के लिए एक रहमत बन गई है। अब्दुल लतीफ़ चौधरी, दुनिया न्यूज़।